नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा 2022 के रिजल्ट के बारे में और आने वाली नई 14,000 पदों की नई वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बात करते हैं राजस्थान में आज एक और नई बड़ी खुशखबरी आई है कि 14,000 नए पदों पर नई वैकेंसी निकलने जा रही हैं एलडीसी की। और साथ ही एक बुरी खबर आई है कि राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2022 का जो एग्ज़ाम चल रहे थे 13 से 16 मई के बीच में, उसमें 14 फरवरी का जो सेकेंड पारी का जो पेपर था वो लीक हो चुका है। जयपुर में ये घटना वारदात देखी गई है। पेपर पहले एग्ज़ाम सेंटर पर ही 1.5 घंटे पहले ही एग्ज़ाम मोबाइल पर इस पेपर को देखा गया है। तो ये राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2022 का जो सेकंड पारी का पेपर था 14 मई का पेपर था वो लीक हो चुका है और ये पेपर अब दोबारा करवाया जाएगा। जैसे कि राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा के बारे में भी ऐसी लीक अफवाह खबर थी, वो भी एक प्रमाणित हो सकता है, लेकिन उसको अभी तक कोई भी ये दायरे में नहीं रखा गया है कि वो क्या वाकई में लीक हुआ था पेपर। लेकिन अब राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा 2022 का पेपर पक्का, इसका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और नई जो 14,000 पदों की नई वैकेंसी है उसका भी नोटिफिकेशन जल्दी ही आने वाला है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये पेपर जो हुआ था उसके बाद जो रिजल्ट के बारे में सूचना दे रहे हैं, तो ये जल्द ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस महीने में आपको रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। थैंक यू।